कस्तूरिका रसमयीव कस्तूरिका रसमयीरिव पत्रवल्लीः कुर्वन्मुखेषु चलनैरिह दिग्वधूनाम् हर्षादिव प्रभुजिनाश्रयणेन वात प्रेङ्खद्वपुर्नटति पश्यत धूपधूमः। ये आचार्य पद्मनंदी महाराज जी बड़े साहित्यकार रहे होंगे। कितना सुंदर साहित्यिक वर्णन किया है, अलंकारिक। कस्तूरिका रसमयी पत्रवल्ली कुर्वन इव धूप धूमा। धूप का जो धूम यानी धुआं है वह कस्तूरिका के रस से रचित पत्तों की पत्रयुक्त लताओं की रचना करता हुआ, यानी वो धूप का धुआं जो निकल रहा है वह ऐसा लग रहा है कि जैसे कस्तूरी के रस से रचित पत्तों से युक्त सुंदर लताओं का ही रूप धारण कर रहा हो वो धुआं। और वह इह इस पृथ्वी लोक पर दिग्वधूनां मुखेषु चलने ही पत्रवल्ली कुर्वन्। वो सब दिग्वधूनाम का अर्थ होता है दिशा रूपी जो बहुएं, उनके मुखड़ों पर इस तरह की आकृतियां बनाने वाला वह धूप का धुआं है। वह ऐसी चित्र विचित्र सुंदर सुंदर आकृतियां क्यों बना रहा है? तो आचार्य लिख रहा है कि वह धुआं वात प्रेंखत वपुः, हवा से प्रेंखत यानी प्रताड़ित हुआ है शरीर जिसका, ऐसा वह धूप का धुआं प्रभु जिनाश्रयणीन, जिनेन्द्र की धूप पूजा हुई है तो जिनेन्द्र भगवान के आश्रय से, अब यहां पर वपु का अर्थ यहां जिनेन्द्र भगवान का भी शरीर लिया जा सकता है। वात से जिसने भगवान के शरीर को छुआ है वह धूप वायु के कारण जिनेन्द्र भगवान के शरीर को छू चुका है, धूप का धुआं। और प्रभु जिनाश्रयणेन, और जिनेन्द्र प्रभु का आश्रय प्राप्त होने के कारण वह मानो हर्षादिव, हर्ष के कारण ही नटति, नाच, नटति का अर्थ होता है वो ये सब आकार धारण कर करके नाना रूपों में नाटक कर रहे। भगवान को छूने के कारण उसको इतनी खुशी हो गई है धूप को, धूप के धुएं को, कि वह इस तरह का नाट्य कर रहा है। और फिर दिग्वधुओं के मुखों पर जाकर के वो लग रहा है, क्योंकि सब दिशाओं में फैल रहा है और उसकी सुगंध भी सब तरफ बिखर रही है। तो इस तरह का वर्णन है। अभी हमने बहुत व्यवस्थित होकर के इसका अर्थ नहीं किया, लेकिन ऐसे आगे पीछे जोड़ जाड़ करके इसका अर्थ किया है। इसके अनुवाद को अपन देखते हैं थोड़ा। धूपायन में धूप सुगंधित जब भी कोई खेता है, उसका धुआं स्पर्श आपका पाकर भंवरे लेता है। नाच नाच कर मंदिर में वह धुआं खुशबू बिखराता, प्रभु सम अपने कर्म जलाओ बिन बोले ही सिखलाता। ओम ह्रीम देवपुरीश्वराय पार्श्वजिनेश्वराय कर्माष्टक दहनाय धूपम निर्वपामी ते स्वाहा। ये तो अपन पहले जो चले आ रही रूढ़ी उसके अनुसार लिखा।